बातमी आहे दीपक केसरकर के यांनी केलेल्या वक्तव्यासंदर्भात अक्षयच्या मृत्यूची चौकशी होऊ द्या सत्य समजेल असं म्हणत दीपक केसरकर यांनी जितेंद्र आव्हाड यांना सुनावलंय अक्षयच्या मृत्यूप्रकरणी आव्हाडांकडून ऑडिओ क्लिप व्हायरल करण्यात आली होती आणि यावर आता दीपक केसरकरांनी आव्हाडांना सुनावलं आहे अक्षयच्या मृत्यूची चौकशी होऊ द्या तेव्हा सत्य समजेल असं दीपक केसरकर म्हणाले जितेंद्र आव्हाड यांच्याकडून एक क्लिप ऑडिओ क्लिप व्हायरल करण्यात आली होती त्यानंतर आता दीपक केसरकरांनी जितेंद्र आव्हाड यांना सुनावला जितेंद्र आव्हाड यांनी कोणती क्लिप व्हायरल केली आहे ऐकूयात हॅलो आप, आपको एक व्हाट्सअप डाला था मैंने हाँ। बाद में डर गया और उसको डिलीट मार दिया अच्छा क्यों आ, आ, क्या है ना वो जो अक्षय शिंदे का जो मर्डर हुआ है ना। हाँ। वो उसके पीछे मेरी गाड़ी थी अच्छा गई तो मैं बाद में फिर कुछ नहीं कर पाया बोला आपको बोलता हूँ बाद में बोलू कुछ गलत मैसेज ना चला जाए मेरे पीछे लग जायेंगे अच्छा था तो क्या आपके पास नहीं नहीं वीडियो तो नहीं था मैं और मेरा सालाम रैली में जा रहे थे हाँ। आपने, इसके ऊपर अपने बाईपास पे मुमरा हाँ वहाँ तो हाँ, से जा रहे थे वाई जंक्शन पे हम लोग बाद में पहुंचे इसका सब टिंग टोंग सुनने के बाद अपने हाँ। मुमरा का पहाड़ चढ़ते है ना हाँ। तो अपने पीछे आगे मतलब पीछे से ओवरटेक करके आई थी उनकी वैन उसमें ऑलरेडी उन्होंने पर्दे लगाए थे सब यहाँ से अच्छा तो पहले उसकी गाड़ी ऊंची है तो ठक करके आवाज आया हमको लगा गाड़ी का पाटा बजा गया सेकंड आवाज आई तो मैं थोड़ा डर गया हम बोला कुछ तो इश्यू होगा और वो पुलिस वाले ने भी गाड़ी रोकी वो बाहर आए उन्होंने तो दरवाजा खोला दो पुलिस वाले शायद कुछ उतरे वापिस उन्होंने बंद किया और वापिस चले गए फिर तीसरी आवाज आई अच्छा तो हम लोग डर गए फिर मैं ओवरटेक मार के भाग वो कलवा की तरफ घुस गए हम लोग अपने टी जंक्शन की तरफ चले गए अच्छा अभी आपसे भी बात करने मेरी फट रही है क्या बोलो आ, आ, आगे कुछ प्रॉब्लम ना हो जाए नहीं कोई प्रॉब्लम तर... नहीं उसमें क्या प्रॉब्लम होने की है यानी कैसा होता है अभी ऐसा समझो कि एक आपके बीस साथी के ऊपर गाड़ी है और वहाँ पे वो वा, हमको पहले ऐसा लगा कि गाड़ी का पार्ट बजा गया गाड़ी उछलती है ना हां हां ठक तो तो करके फिर सेकंड ठक करके फिर तीसरा ठक और गाड़ी को सब पर्दे लगाए थे मेरा साला भी डर गया बोले चलो से अभी मोबाइल अपना चालू नहीं था हम तो बस रैली में जा रहे थे तो बोला सुकून से चलो चुपचाप और उसके बाद जब मैं हम लोग आए आया पे अभी मोबाइल चेक किया तो पता चला कि उसी न्यूज आ रही है अक्षय शिंदे की हाँ। तो मैं बोला यार किसको पता है तो बोला चलो आप पे भरोसा मैं आपका फॉलोअर भी हूँ मैसेजेस भी डालते रहता हूँ इसके ऊपर तो आपने तो तो क्या थे, थे। थे। मैंने यही व्हाट्सएप मतलब मेरी वॉइस ही डाला था कि भाई अक्षय शिंदे का मैंने देखा लेकिन मैंने बाद में डिलीट मार दिया जानबूझ के अपने रैली के टाइम पे उसको मारा है पुलिस वालों ने हम्मी जितेन्द्र आव्ड लग एनकाउंटर हे काय मुद्दाम केलं जात नाही त्यांनी पोलिसांवर हल्ला केल्यानंतर त्या गोळीबारामध्ये त्यांचा मृत्यू झालेला आहे आणि असे जेव्हा मृत्यू होतात तेव्हा त्याची चौकशीच होते चौकशी झाल्यानंतर सत्य बाहेर पडेल कुठल्याही परिस्थितीमध्ये महाराष्ट्रामध्ये अशा प्रकारे कुठलीही गोष्ट घडत नाही अनेक वेळेला जे गुन्हेगार असतात त्यांची प्रवृत्तीच गुन्हेगारी असते त्याच्यामुळे ते पोलिसांवर हल्ला करतात आणि अशा हल्ल्यामध्ये जर पोलीस स्वतः जखमी झालेले असले तर त्यांना प्रतिहल्ला करण्याशिवाय इलाज नसतो ही वस्तुस्थिती आहे त्याच्यामुळे ते सेल्फ प्रोटेक्शनसाठी केलेलं एक कृती असते